ताज्या घडामोडी आणि नवीन बातम्या पाहण्यासाठी आमचं मी साक्षीदार हे चॅनल सबस्क्राईब करा नवी मुंबईतील वाशीमध्ये काल एका व्यक्तीची हत्या आणि एकाला एक मारहाण करणाऱ्या तीन आरोपींना मुंब्रा येथून अटक करण्यात नवी मुंबई पोलिसांना यश आले आहे काल सकाळी पहाटे पाचच्या सुमारास हॉटेल किनाराबाहेर एक व्यक्ती हातात पिशवी घेऊन उभा असताना समोरून दोघे जण बाई करून आले त्यांना पिशवीत पैसे असल्याचा अंदाज आला त्यांनी ती पिशवी हातातून ओढण्याचा प्रयत्न केला असता मयत व्यक्तीने प्रतिकार केल्यानंतर आरोपींनी त्याच्यावर चाकूने सपासप वार केले यावेळी सोडवण्यासाठी आलेल्या दुसऱ्या व्यक्तीला देखील मारहाण करण्यात आली यावेळी मुकेश उर्फ मोंटू यादव याचा मृत्यू झाला तर दुसरा जखमी झाला यावेळी पोलिसांनी चक्रे फिरवत तीन आरोपींना मुंब्रा येथून अटक केली दोन मारेकरी आणि एक जण त्यांचा म्होरक्या असून पोलिसांच्या चौकशीत आरोपींवर आणखी काही इतर पोलीस ठाण्यात पोली गुन्हे दाखल असल्याचे निष्पन्न झाले या प्रकरणी नवी मुंबई पोलीस अधिक तपास करत आहेत अठ्ठाईस तारीख को सुबह पाच बजे के करीब जुहूगाव परिसर में एक वेटर की हत्या की गई थी उसमें जो आरोपी है वो उन्होंने उसके पास जो प्लास्टिक की थैली थी उसमें आ, कुछ पैसे या मोल्यवान वस्तु होने के संशय ऐसा उनको शक आया तो चोर ने चोरी करने के हिसाब से उनके पास गई उसमें से उनका झगड़ा होकर उन्होंने आ, जो वेटर है और उसके दोस्त को मारहान की और उस, उसमें जो वेटर है उसकी जान चली गई इसमें इस ऑफिस में वासी पुलिस स्टेशन में ऑफेंस रजिस्टर्ड है इसमें तीन ही तीनों आरोपियों को क्राइम ब्रांच और पुलिस स्टेशन की जो ज्वाइंट टीम थी इन्होंने 24 घंटे इसमें इन्वेस्टिगेशन करके चार ही तीनों आरोपियों को अरेस्ट किया है ये तीनों आरोपी मुमरा परिसर में रहने वाले हैं और तीनों के खिलाफ लगभग लग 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 चार ऑफेंस अभी फिलहाल चोरी के रजिस्टर्ड है ज्यादा शिक्षित नहीं है ये तीनों जो आरोपी है ये ऐसी छोटी मोटी चोरी की घटना को वारता देते तो कुछ नहीं, नहीं। तो में क्या तो क्या हो है अभी, अभी फिलहाल इन्वेस्टिगेशन इन्व... शुरू है लेकिन उनकी जो बैग थी उसमें सिर्फ एक टिश्यू पेपर का जो गठा होता है वो बॉक्स था एक एप्पल था और एक पानी की बॉटल हो सकता है ऐसा है कि उस वक्त उसको वो जो हीट वो जो ऑफ द मोमेंट में शायद उसने रजिस्टर किया होगा और उसने उसके दोस्त को भी बुलाया था उनका उनके साथ झगड़ा हुआ बाल बजे तक था लेकिन नहीं नहीं सीसीटीवी फुटेजेज है चार बजे तक नहीं चल रहा था नहीं नहीं ये यहाँ के रहने वाले भी नहीं है वो मानपुर के पास से इधर उम्रा की तरफ जाने वाले जा रहे थे तो बीच में ये घटना हुई पुलिस के में है, उसका वो इन्वेस्टिगेशन में यूज किया जाएगा